तो भाई क्या तुम लोगों ने कभी ये ट्राई किया है? अगर किया है तो मैं क्या करूं, मैंने तो नहीं किया। सो लेट्स ट्राई इट। तो भाई ये है ब्लैक करंट फ्लेवर जूस विद च्यू नाटा डी कोको एंड एज ऑलवेज प्राइस मैं कमेंट में बताऊंगा। तो आइए देखते हैं कि पैसा बर्बाद होता है या वसूल होता है। लेट्स ट्राई इट, बिस्मिल्लाह। नाइस मतलब ऐसा है कि मतलब ठीक है, इट्स गुड। लेकिन इसका जो प्राइस है और फिर इसका जो टेस्ट है, अगर इन दोनों को साइड बाय साइड रख के देखा जाए तो फिर मैं कहता हूं कि भाई ज्यादती है। मतलब कि फिर ना ही खरीदो तो अच्छा है, लेकिन अगर सिर्फ ट्राई करने के लिए और एक्सपीरियंस के लिए खरीद रहे हो तो फिर श्योर व्हाई नॉट। फिर मेरी तरह तुम्हें भी पैसा बर्बाद करने की इजाजत है। अब इसी बात पे फॉलो करके निकलो, शाबाश।